हेलो एवरीवन, माय नेम इज गौरव। वेलकम टू द WsCubeTech। WsCubeTech में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, हमारे ब्लॉक्स टूल्स यहाँ पर चल रहे हैं। ब्लॉक्स के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करते हुए चल रहे हैं कि ब्लॉक्स क्या होता है, किस तरह से उसको क्रिएट किया जा सकता है, किस तरह से उसको इंसर्ट किया जा सकता है, किसी तरह से हमें यहाँ पर बहुत सारे ब्लॉक्स बना दिए हैं तो उनको कैसे डिलीट किया जा सकता है। यहाँ पर आज सीखेंगे कि एडिटिंग ब्लॉक्स क्या होता है। जैसे कि आपने कोई एक ब्लॉक बना दिया है, उस ब्लॉक को यहाँ पर आप एडिट करना चाहते हैं तो किस तरह से यहाँ पर किसी ब्लॉक को एडिट किया जा सकता है। मतलब यहाँ पर आपने कोई ब्लॉक्स बनाया है, उस ब्लॉक के अंदर कोई भी आपके पास जो डायमेंशन है वो चेंज और करनी है आपके पास, या फिर बात करें जाए उसके अंदर कुछ एडिटिंग करनी है या फिर उसके अंदर कुछ रिमूव करना है, तो बेसिकली आप एडिटिंग टूल्स का यूज करते हैं। तो ब्लॉक को किस तरह से एडिट किया जा सकता है। देखिए, ब्लॉक बनाते समय हमने एक चीज को यहाँ पर नोटिस किया था कि यहाँ पर हमने जो ब्लॉक्स बनाया था, ब्लॉक्स को हमने 3 पार्ट्स के अंदर डिसाइड किया था। यस, सबसे पहले हमने यहाँ पे रिटेन को डिसाइड किया था, फिर उसके कन्वर्ट टू ब्लॉक के अंदर डिसाइड किया था और उसके बाद हमने डिलीट ऑप्शन को चूज़ किया था। तो हमने देखिए कन्वर्ट टू ब्लॉक्स के बारे में चूज़ किया था, तब हमने देखा कि हमारा जो ब्लॉक्स था, वो एक सिंगल एंटिटी में अंदर कन्वर्ट हो चुका था। मतलब कि आपके पास वो प्रॉपर्ली एक सिंगल क्वांटिटी बन चुकी थी आपके पास। फिर आप इसे कहीं पे भी मूव कर रहे थे, तो वो प्रॉपर्ली पूरा का पूरा मूव हो रहा था। ऐसा नहीं है कि वो एक्सप्लोडिंग फॉर्म में था। यस, इसके अंदर हमने देखा कि आपके पास वो एक्सप्लोडिंग फॉर्म में नहीं था, तो अब यहाँ पर आप उसे एडिट भी नहीं कर सकते थे। लेकिन यदि आप यहाँ पर ब्लॉक को एडिट करना चाहते हैं, तो यहाँ पर बेसिकली ब्लॉक को एडिट किया जा सकता है। देखते हैं किस तरह से ब्लॉक को एडिट किया जा सकता है। तो इसका जो शॉर्टकट कमांड है, इसके बारे में देखें तो यहाँ पर इसका शॉर्टकट कमांड है बीई एंटर। जैसे ही आप यहाँ पर बीई एंटर प्रेस करेंगे, तो आपके पास जो ब्लॉक्स होगा, उसके अंदर आप जो भी एडिट करना चाहेंगे, वो एडिट हो जाएगा यहाँ पर। या फिर आप क्या कर सकते हैं, इंसर्ट के अंदर जब भी ब्लॉक एडिटर को चूज़ कर सकते हैं, या फिर आपके पास जो ब्लॉक कमांड है, उसके अंदर भी जाके आप उसके ब्लॉक एडिटिंग को चूज़ कर सकते हैं। तो चलते हैं ऑटोकैड के अंदर और ऑटोकैड के थ्रू समझते हैं कि किस तरह से यहाँ पर ब्लॉक को एडिट किया जा सकता है। तो देखिए, हम ऑटोकैड के अंदर आ चुके हैं। यस, यहाँ पर हम ऑटोकैड के अंदर आ चुके हैं। ऑटोकैड के अंदर आने के बाद अब यहाँ पर डिस्कस करते हैं ब्लॉक एडिटिंग के बारे में। तो देखिए, यहाँ पर सबसे पहले आपके पास है क्रिएट अ ब्लॉक, उसके बाद है ब्लॉक एडिटर, या फिर आप एंटर कर सकते हैं बीई एंटर। यस, बीई एंटर करते ही आपके पास क्या होगा, ब्लॉक एडिटर खुल जाएगा। यस, या फिर आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से भी आप ब्लॉक एडिटर को लेंगे तो इस तरह का आपका एक डायलॉग बॉक्स नजर आएगा। अब देखिए, जरा इस ब्लॉक को एडिटर को ब्लॉक को डायलॉग बॉक्स को जरा सा जूम कर लेते हैं, फिर इसके बारे में वन बाय वन डिस्कस करते हैं कि क्या है इसके अंदर। अब जरा बात करते हैं यहाँ पे ब्लॉक एडिटर के बारे में। तो ब्लॉक एडिटर के अंदर आपके पास जितने भी ब्लॉक्स हैं, उन सभी के ब्लॉक्स को यहाँ पर शो किया गया है। जैसे कि यहाँ पर देखिए, ब्लॉक्स टू क्रिएट एडिट, यहाँ पर आप जिस भी ब्लॉक को एडिट करना चाहते हैं, वो ब्लॉक्स आप चूज करेंगे, तो वो आपको यहाँ पर नजर आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा, तो यहाँ पर ऑटो ब्लॉक है, या फिर मैं बात करूंगा पुश बटन ब्लॉक्स है। यहाँ पर हमारे पास 2-3 ब्लॉक्स है, तो इनमें से कोई भी आप ब्लॉक्स को चूज कर सकते हैं जिसे आप यहाँ पर एडिट करना चाहते हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पर ऑटो ब्लॉक को चूज करूंगा, ऑटो ब्लॉक को चूज करने के बाद मुझे सिंपल सा प्रेस करना है ओके। तो ओके प्रेस करने के बाद देखिए, आपके पास यहाँ पे ब्लॉक आ चुका है। अब आप इस ब्लॉक के अंदर आप जो भी चाहें चीजें वो एडिट कर सकते हैं। जैसे कि बात की जाए, यहाँ पर देखिए, एडिट ब्लॉक के अंदर जाएंगे, यहाँ पर यस, एडिट ब्लॉक के अंदर पहुंच चुके हैं। यहाँ पर यस, आप यहाँ चाहेंगे तो चेंज कर सकते हैं आप अपने ब्लॉक को, और यहाँ पर बेसिकली एडिट कर सकते हैं। तो जैसे कि मुझे यहाँ पर ये जो लाइन है, इसे रिमूव करना है, तो मैं यहाँ सिंपल सा डिलीट करूंगा। या फिर बेसिकली बात करूं तो ये वाली लाइन भी मुझे रिमूव करनी है, तो यहाँ पे भी मैं इसको रिमूव कर दूंगा। ओके, अब यहाँ पर बेसिकली मुझे ट्रिम करना है, या फिर मुझे कोई और ऑप्शन को चूज करना है, तो वो सारा चूज कर सकता हूँ। अब आप देखेंगे कि जैसे ही हमने ब्लॉक एडिटर को चूज किया था, तो यहाँ पर आपके पास पूरा का पूरा जो आइकन्स है, वो यहाँ पर चेंज हो चुका है। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा, यहाँ पर ओपन एंड सेव दिख रहा है। यहाँ पर ब्लॉक एडिटर का चूज कर रहा है। यहाँ पर कोई आप दूसरा ब्लॉक को एडिट करना चाहते हैं, यहाँ पर इस ब्लॉक को एडिट नहीं करना चाहते, तो उसे भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। आप यहाँ पर कोई भी ब्लॉक यहाँ पर एडिट करके सेव कर सकते हैं। यहाँ पर टेक्स्ट ब्लॉक चूज कर सकते हैं। बात करें यहाँ पर आपके पास कस्ट ज्योमेट्रिकल जितने भी आइकन्स है, वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। डायमेंशन मिल जाएगी आपको यहाँ पर। यस, बात करें यहाँ पर डायमेंशन मिल जाएगी। नेक्स्ट आपके बाद बात करें, यहाँ पर टेबल ब्लॉक मिल जाएगा कि यदि आप कोई ब्लॉक्स के अंदर टेबल के अंदर कोई ब्लॉक्स है, उसके अंदर कुछ एडिटिंग करना चाहेंगे, तो वो कर सकते हैं यहाँ पर। और बेसिकली आपके पास सारा कुछ ऑप्शन मिल जाएगा। अब बात करें यहाँ पर कि आपने यहाँ पर ब्लॉक को एडिट कर चुके हैं, यहाँ पर यदि क्लोज ब्लॉक एडिट करेंगे, या फिर आप कर सकते हैं सेव ब्लॉक्स कर सकते हैं। यस, ब्लॉक को सेव कर दिया है हमने यहाँ पर। इसके अंदर कुछ एडिट करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर लाइन कमांड का यूज करूंगा मैं। यहाँ पर सिंपल सा लाइन कमांड का यूज करके इसके अंदर कुछ लाइन को ड्रॉ करना चाहता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पर इसके सेंटर पॉइंट से कुछ एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। यस, यहाँ पे इसके सेंटर पॉइंट से एक लाइन को ड्रॉ कर लेते हैं, एक लाइन बना लेते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर सिंपल सी एक लाइन को ड्रॉ कर लिया है। यस, अच्छा, कंट्रोल जेड करते हैं, यहाँ पे इसको प्रेस कर देता हूँ, एक लाइन यहाँ बना लेता हूँ और एक लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं। और थोड़ा सा ब्लॉक के अंदर चेंजेस कर लेते हैं, ताकि पता चले कि हाँ, ब्लॉक के अंदर कुछ चेंजेस किया है यहाँ पर। यस, तो आपने ब्लॉक के अंदर चेंजेस कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर करेंगे आप सिंपल सा क्लोज एडिटर। तो क्लोज एडिटर करने के बाद यहाँ पे पूछा जा रहा है, क्या आप इस ब्लॉक को चेंज करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते। तो सेव टू चेंज टू ऑटो, यस, आप सेव चेंज करना चाहते हैं। उसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे, तो आपके पास जो ऑटो ब्लॉक है, वो यहाँ पर चेंज हो चुका है। अब जरा देखिए, इंसर्ट के अंदर जाएंगे, तो इंसर्ट के अंदर जाने पर देखिए, आपका जो ब्लॉक था, वो पहले ऑटो के अंदर कुछ और था और अब कुछ और है। जैसे कि मैं यहाँ पर देखिए आपके पास शो करूंगा, यहाँ पर
तो देखिए आप देख पाएँगे कि यहाँ पर आप जो न्यू ब्लॉक्स है, वो आपके पास मिल चुका है। लेकिन जैसे कि आपने देखा था कि आपके पास जो प्रीवियस ब्लॉक था ऑटो के अंदर, उसके अंदर आपके पास इसके चारों कॉर्नर्स के अंदर क्या आता है, सेमी सर्कल से या फिर आप बोल सकते हैं कोऑर्डिनेट सर्कल से। लेकिन अब आप यहाँ पर देख रहे हैं कि वहाँ पर सर्कल्स नहीं है और यहाँ पर हमने कुछ लाइन को भी एडिट कर चुके हैं। यस, आई होप सो यहाँ पर क्लियर हो चुका होगा कि किस तरह से ब्लॉक को एडिट करना चाहते हैं। यस, यहाँ पर एडिट ब्लॉक के ऊपर क्लिक करेंगे। एडिट ब्लॉक के अंदर क्लिक करने के बाद आपके पास जो भी ब्लॉक्स है उसको आप चूज करेंगे। जैसे कि यहाँ पर पुश बटन ब्लॉक्स है। पुश बटन ब्लॉक्स के अंदर हमने बहुत सारे ब्लॉक्स बटन को ले रखा है। यस, हम बेसिकली बात करेंगे ऑटो के ऊपर, क्योंकि ऑटो से ही हम यहाँ पर चलते हुए आए हैं सारे ब्लॉक्स को। तो यहाँ पर ऑटो के ऊपर क्लिक करेंगे। अब आप चाहते हैं कि यहाँ पर इन सभी लाइनों को डिलीट कर दें। जो आपके पास लाइन्स आ चुकी है, एक्स्ट्रा लाइन्स है, उन सभी को आप यहाँ पर डिलीट करना चाहते हैं, तो सिंपल सा आप यहाँ पर डिलीट कर सकते हैं। यस, और यहाँ पर आप जो चाहे वो आइकन्स को यूज कर सकते हैं। बेसिकली बात की जाए यहाँ पर, आप यहाँ पर एडिट करते हैं तो सिंपल से आप यहाँ पर लाइन कमांड का यूज कर सकते हैं, सर्कल कमांड का यूज कर सकते हैं, यहाँ पे पॉलीलाइंस का यूज कर सकते हैं या फिर आप पॉलीगन्स का यूज कर सकते हैं। जो आपकी इच्छा है वो यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं पॉलीगन लगाना चाहूंगा, ये सिंपल सा यहाँ पर POLY। यस, बात करें यहाँ पर सिंपल सा मुझे पॉलीगन लगाना है यहाँ पर। यस, यहाँ पे सिंपल सा POL, यस, पॉलीगन्स लगाना है। पॉलीगन्स लगा लिया। नंबर ऑफ साइड देनी है मुझे, तो नंबर ऑफ साइड में दे देता हूँ 3 और एंटर प्रेस करता हूँ। और इसके जितने भी सेंटर पॉइंट यहाँ पे दे देता हूँ, जिसके भी कॉर्नर पॉइंट्स है, जो भी आप ले लें, इंस्क्राइब्स ऑफ सर्कल, जो भी आप लेना चाहे वो ले लीजिए। और यहाँ पे मैं छोटे-छोटे 2 सर्कल्स को ड्रॉ कर लेता हूँ। यस, मुझे रेडियस देनी है। मैं यहाँ पे सिंपल सी यहाँ पे प्रेस करूँगा। रेडियस दे देते हैं यहाँ कहीं, तो ये हमारे पास हो गया है एक ब्लॉक्स। यस, उसके बाद मैं कर देता हूँ क्लोज एडिटर। तो यहाँ पे मुझे पूछा जा रहा है क्या आप इसे सेव चेंज करना चाहते हैं, तो यस प्रेस करेंगे तो आपके पास क्या हो जाएगा, ब्लॉक का एडिटिंग हो जाएगी। आई होप सो क्लियर हो चुका होगा कि ब्लॉक को किस तरह से एडिट किया जा सकता है। अभी देखिए, इससे पहले आपके पास ब्लॉक कुछ और था और अब आपके पास क्या है, ब्लॉक कुछ और है। क्लियर हो गया यहाँ पर किस तरह से यहाँ पर ब्लॉक को एडिट किया जा सकता है। सिंपल सा आपके पास क्या करना है, बीई एंटर प्रेस करना है। बीई एंटर करते ही आपके पास क्या होगा, ब्लॉक एडिटर खुल जाएगा। अब देखिए यहाँ पे बात की जाए कि यदि आपको ब्लॉक एडिटर, यदि आपको आपके ऑटोकैड के अंदर ब्लॉक का यहाँ पर आइकन्स ना मिले, तो सिंपल सा आप इंसर्ट के अंदर जाएंगे। इंसर्ट के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर आपके पास ब्लॉक आइकन्स दिखेगा, जिसके अंदर आपके पास सारे ब्लॉक्स मिल जाएंगे। जिसके अंदर देखिए क्रिएट ब्लॉक्स मिल जाएगा, इंसर्ट मिल जाएगा, एडिट मिल जाएगा, एडिट एटीट्यूड मिल जाएगा, यहाँ पर एडिट एडिटर मिल जाएगा। सिंपल से सारे आइकन्स मिल जाएंगे। या फिर आप बात करें यहाँ पर, तो सिंपल से आप क्या करेंगे, होम में जाएंगे तो होम में भी आपको यहाँ पर बेसिकली मिल जाएंगे। क्लियर। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट यहाँ पर कि यदि आपके पास कोई ब्लॉक्स है, उस ब्लॉक्स का आप यहाँ पर नेम को चेंज करना चाहते हैं। यस, बात करना चाहिए यहाँ पर आप उसके नेम को चेंज करना चाहते हैं कि आपने अभी जो ब्लॉक का नाम दे रखा है, वो सिंपल सा आपने क्या दे रखा है, ऑटो दे रखा है। लेकिन आप उसे चेंज करना चाहते हैं, ऑटोकैड में करना चाहते हैं या फिर आप किसी और नेम के अंदर चेंज करना चाहते हैं, तो वो यहाँ पर आप इसके और ब्लॉक का नाम चेंज कर सकते हैं बेसिकली। देखिए, आपने जब शुरुआत में ब्लॉक बनाया तब आपने ब्लॉक का नाम कुछ और रखा होगा। यस, लेकिन आप यदि वर्क करते-करते आप चाहते हैं कि एक जैसे नाम यहाँ पे कोइंसिडेंस कर रहे हैं, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, ब्लॉक का नेम चेंज कर सकते हैं। यस, आपने देखा ब्लॉक का जब हमने क्रिएट किया था तब हमने नेमिंग दी थी, लेकिन आपके जब ब्लॉक बन चुका है उसके अंदर भी आप इसके नेम को चेंज कर सकते हैं। देखिए, चलते हैं किस तरह से नेम किया जा सकता है चेंज। तो सिंपल सा आपके देखिए, यदि आपके पास ये ब्लॉक्स है, ये ब्लॉक का भी नेम देखेंगे तो इस ब्लॉक का नाम आपके पास क्या है, अभी ऑटो है आपके पास। क्लियर। लेकिन अब आप इसे चेंज करना चाहते हैं, तो इसका चेंज करने का तरीका क्या है, देखिए आपके पास जो टूल्स बार है, यस, आपके पास जो सबसे ऊपर टूल्स बार है, इसके अंदर जाएंगे। यस, यदि आपके पास यहाँ पर टूल्स बार शो नहीं हो रही है, तो सिंपल सा देखिए ड्राफ्टिंग एंड नोटेशंस का जो आपके पास यहाँ पर दिख रहा है, आपके पास शो वर्क स्पेस दिख रहा है, इस वर्क स्पेस के पास क्लियर करेंगे। यहाँ पर आप चाहेंगे जिसको आपको यहाँ पे चूज कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पर हमने क्या कर रखा है, टूल्स बार को ओपन को क्लिक कर रखा है। यस, यहाँ पर यदि आपके पास टूल बार शो नहीं हो रही है आपके ऑटोकैड में, तो सिंपल सा आपके पास यहाँ पर एक आइकन दिखेगा, जहां पर आप क्या करेंगे, टूल्स बार को यहाँ पर शो कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हाइड एंड मेन्यू बार लिखा हुआ है, तो मेन्यू बार को हाइड कर सकते हैं, टूल्स बार को शो कर सकते हैं। तो वैसे ही यहाँ पे आप टूल बार को शो कर सकते हैं। इस टूल बार को शो करने के बाद आपको मिलेगा यहाँ पर फॉर्मेट आइकन्स। यस, फॉर्मेट जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो सबसे नीचे आपके पास लिखा है रीनेम। रीनेम के ऊपर क्लिक करते ही आपके पास एक तरीका डायलॉग बॉक्स नजर आएगा। इस डायलॉग बॉक्स में बंदे बात करें तो यहाँ पर आप किस किस का नाम चेंज कर सकते हैं उसके बारे में यहाँ पर देखते हैं हम यहाँ पर। तो सिंपल सी यहाँ पे मैं बात करना चाहूंगा, तो आप यहाँ पर देखेंगे कि आपके पास यहाँ पर सबसे पहले है यहाँ पे ब्लॉक्स। ब्लॉक्स का नाम चेंज कर सकते हैं। बात करें यहाँ पर डिटेल एंड विजुअल स्टाइल्स के लिए चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर लेयर्स के नेम चेंज कर सकते हैं। देखिए, लेयर का नेम क्या होता है, जब हम लेयर के बारे में डिस्कस करेंगे, लेयर का एक वीडियो बनेगा, उसके अंदर हम देखेंगे कि लेयर का नेम कैसे चेंज किया जा सकता है। तो लेयर का नेम चेंज कर सकते हैं, लाइन टाइप का नेम चेंज कर सकते हैं, मल्टी लीडर का चेंज कर सकते हैं। बेसिकली बात करें तो यहाँ पर बेसिकली सभी चीजों का यहाँ पर नेम चेंज किया जा सकता है। तो बेसिकली हम यहाँ पर केवल ब्लॉक्स का नाम चेंज करने के लिए आए हैं। तो सिंपल सा मैं यहाँ पर ब्लॉक के ऊपर क्लिक करूंगा। ब्लॉक के ऊपर क्लिक करने के बाद मुझे चेंज करना है, ऑटो का नाम चेंज करके ऑटो कैड में कन्वर्ट करना है मुझे, सिंपल सा। तो मैं यहाँ पर ऑटो के ऊपर क्लिक करूंगा। ऑटो के ऊपर क्लिक करने के बाद देखिए, यहाँ पर बात करें तो सबसे नीचे लिखा हुआ रहा है ओल्ड नेम। जो आपके पास अभी ओल्ड में जो नेम चल रहा है वो अभी चल रहा है ऑटो। लेकिन अब यहाँ पर रीनेम टू, मतलब आप इसे नया नाम देना चाहते हैं। किस तरह का नाम देना चाहते हैं उसके बारे में बात करें तो सिंपल सा यहाँ पर आप नेम देना चाहते हैं ऑटोकैड।
तो सिंपल सा मैं यहाँ पर AUTO ऑटो और यहाँ पर कैड एंटर कर दूंगा। तो ऑटो कैड एंटर करते ही यहाँ पर क्या हो रहा है कि आपके जो नया नाम होगा वो ऑटो कैड में कन्वर्ट हो जाएगा और इसका सिंपल सी मैं यहाँ पर ओके प्रेस करूंगा तो ये जो ब्लॉक है इस ब्लॉक का नाम अब यहाँ पर चेंज हो चुका है और वो कन्वर्ट हो चुका है आपका ऑटोकैड में। कैसे पता चलेगा आपको यहाँ पर? सिंपल सा आप इंसर्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। इंसर्ट के ऊपर क्लिक करने पर देखिए अभी थोड़ी देर पहले इस ब्लॉक का नाम ऑटो था, लेकिन हमने रीनेम करने के बाद इसका ऑटोकैड कर दिया है तो अब इसका नाम क्या चेंज हो चुका है? ऑटोकैड में कन्वर्ट हो चुका है। आई होप सो क्लियर हो चुका होगा कि किस तरह से यहाँ पर कोई भी आपके पास जो ब्लॉक है उस ब्लॉक का यहाँ पर नेम को किस तरह से चेंज किया जा सकता है। क्लियर? ओके, अब जरा बात करते हैं यहाँ पर एक्सप्लोडिंग ब्लॉक के बारे में कि एक्सप्लोडिंग ब्लॉक्स क्या होता है। तो देखिए यहाँ पर हमने देखा कि आपका जो ब्लॉक्स बन रहा है वो एक सिंगल एंटिटी बन रहा है। यस, यहाँ पर आपके जो ब्लॉक बना है एक सिंगल एंटिटी बन रहा है। इस ब्लॉक को आप यहाँ पर इंडिविजुअल करना चाहते हैं। इंडिविजुअल करने का मतलब क्या है यहाँ पर कि जितने भी यहाँ पर लाइन सेगमेंट का यूज किया जा रहा है, जितने भी यहाँ पर कमांड का यूज किया जा रहा है, सभी को यहाँ पर आप इंडिविजुअली करना चाहते हैं तो यहाँ पर एक्सप्लोडिंग ब्लॉक्स का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। देखिए किस तरह से कर सकते हैं, तो सिंपल सा देखिए आपके पास अभी जो ब्लॉक्स है इस ब्लॉक को जैसे ही आप यहाँ पर टच करेंगे, जैसे आप इसे सेलेक्ट करेंगे तो सेलेक्ट करने पर आपके पास क्या हो रहा है, एक बेस पॉइंट आपको नजर आ रहा है। दूसरा बात करना चाहूंगा यहाँ पर कि आपका जो प्रॉपर्ली ब्लॉक है वो एक सिंगल एंटिटी नजर आ रहा है। आप इसके बेस पॉइंट को यहाँ पर मूवमेंट करेंगे तो सिंपल सा आपका जो ब्लॉक है वो यहाँ पर क्या हो रहा है, प्रॉपर्ली मूव हो रहा है। जैसे की बात करें यहाँ पर कोई एक सिंगल एंटिटी है। यस, हमने जब यहाँ पर ब्लॉक को क्रिएट किया था तो ब्लॉक को क्रिएट करते वक्त हमने यहाँ पर डिस्कस किया था कि हमारा जो ब्लॉक है वो यहाँ पर तीन टाइप से यहाँ पर क्रिएट होता है। फर्स्ट मैं बात करना चाहूं तो सबसे हमने पहले रिटेन के बारे में डिस्कस किया था। नेक्स्ट हमने बात की थी कन्वर्ट टू ब्लॉक्स के बारे में डिस्कस किया था। नेक्स्ट हमने यहाँ पर डिलीट के बारे में डिस्कस किया था। देखिए रिटेन और कन्वर्ट टू ब्लॉक्स के अंदर हमने एक बेसिक डिफरेंस को देखा था कि रिटेन के अंदर आप जो भी ब्लॉक बनाते हैं वो ब्लॉक आपके पास क्या होता है, आपका जो ब्लॉक होता है वो जिस तरह से आपने ब्लॉक बनाया है उसी क्वांटिटी में रहता है। मतलब आपने यहाँ पर बहुत सारे छोटे छोटे यहाँ पर आइकन्स को चूज किया है, छोटे छोटे यहाँ पर ड्राइंग टूल्स को यूज करके आपने जो ब्लॉक बनाया है वो उसी क्वांटिटी में रहता है। यस, लेकिन बेसिकली मैं बात बताना चाहूं यहां पर नेक्स्ट यहां पर तो हमने कन्वर्ट टू ब्लॉक में देखा कि आपका जो ब्लॉक था वो एक सिंगल एंटिटी में कन्वर्ट हो चुका है, जैसा कि आपको यहां पर दिख रहा है। लेकिन अब आप चाहते हैं कि इसकी जो क्वांटिटीज है आपके अंदर जितने भी टूल्स यूज किए हैं वो सारे एक्सप्लोड हो जाए। एक्सप्लोड होने का मतलब क्या है, यहाँ पर सारे डिफरेंट डिफरेंस हो जाए। तो बेसिकली आप यहाँ पर एक्सप्लोड कमांड का यूज कर सकते हैं। तो एक्सप्लोड कमांड का किस तरह से यूज करना है, सिंपल से आप क्या करेंगे, यहाँ पर सिंपल से मैं बताना चाहूंगा एक्सप्लोड कमांड का यूज करेंगे। सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट को आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर सिंपल सा एंटर प्रेस करना है। आपका जो ब्लॉक है वो यहाँ पर एक्सप्लोडिंग हो चुका है। कैसे पता चलेगा आपको, यहाँ पर सिंपल सा सेलेक्ट ऑल कीजिए। आपके पास जितना भी ब्लॉक्स है इसके अंदर सारे छोटे छोटे पॉइंट्स आपको नजर आ जाएंगे। जैसे कि देखिए आपने यहाँ पर एक हाफ कोऑर्डिनेट सर्कल्स को लिया है, यहाँ पर एक सर्कल्स को लिया है, यहाँ पर दो छोटी छोटी लाइंस को यूज किया है। उसके बाद बात करूँ यहाँ पर रेक्टेंगल को यूज किया है, यहाँ पर एक ट्रायंगल को यूज किया है। यस, बेसिकली बात की जाए आप जैसे यहाँ पर सर्कल को यहाँ पर मूवमेंट कराना चाहते हैं सिंपल सा, तो सर्कल को यहाँ पे उठाइए और इसको यहाँ पे प्रेस करना चाहिए, यहाँ पे मूवमेंट कर दीजिए। लेकिन आपने देखा था कि जब आपके पास ये ब्लॉक था, यस यहाँ पर बात करूंगा यहाँ पर सिंपल सा, यस बात करूं यहाँ पर सिंपल सा आपके पास जब ब्लॉक था तो ब्लॉक के अंदर आपने यहाँ पर क्या देखा कि आपके पास ये जो पूरी क्वांटिटी है एक सिंगल क्वांटिटी है। अब यहाँ पर आप चाहते हैं इसको मूवमेंट कराना तो बेसिकली इसको मूवमेंट नहीं करा सकते क्योंकि इसका जो बेस पॉइंट है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर मूवमेंट करा सकते हैं। एक पर्टिकुलरली ऑब्जेक्ट को या पर्टिकुलरली एक ड्राइंग को, जैसे कि यहाँ पर सर्कल ले लूं, लाइन ले लूं, ट्राइंगल ले लूं, तो इनमें से आप किसी भी एक को यहाँ पर मूवमेंट नहीं करा पा रहे हैं। सिंपल सा आप पूरे एक ब्लॉक को यहाँ पर मूवमेंट कराना चाह रहे हैं और सिंपल सा एक ही यहाँ पर एक क्वांटिटी नजर आ रही है। लेकिन एक्सप्लोडिंग का जब हमने यूज किया तो एक्सप्लोडिंग के थ्रू आपने क्या किया, इसका जो ब्लॉक था इसके ब्लॉक के अंदर जितने भी हमने ड्राइंग टूल्स को यूज किया सारे के सारे क्या हो चुके हैं, यहाँ पर एक्सप्लोड हो चुके हैं। आई होप सो यहाँ पर क्लियर हो चुका होगा यहाँ पर किस तरह से यहाँ पर ब्लॉक को यहाँ पर एडिट किया जा सकता है। ब्लॉक के अंदर किस तरह से इसका नेम जो है रीनेम किया जा सकता है, या फिर बात करना चाहूँ इस ब्लॉक को किस तरह से एक्सप्लोड किया जा सकता है। क्लियर हो गया होगा यहाँ पर किस तरह से यहाँ पे एक्सप्लोर किया जा सकता है। बेसिकली बात करें रीनेम किस तरह से किया जा सकता है, एडिटिंग किस तरह से की जा सकती है, ये सब हमने यहाँ पर वन बाय वन देखी है। क्लियर हो गया होगा यहाँ पर। तो अब मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।